साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड करें, इसके बारे में बात कर रहे हैं। आप पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड किया जाता है। साउंड इफ़ेक्ट क्रोम से डाउनलोड करेंगे। तो चलिए बताते हैं आपको क्रोम से कैसे डाउनलोड किया जाता है। Hey there! Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications. साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड किया जाता है, इसके बारे में कैसे डाउनलोड करते हैं देखिए। सबसे पहले हम क्रोम में सर्च करेंगे। क्रोम में सर्च करेंगे mixkit.com, mixkit.com, mixkit.com सर्च करेंगे। mixkit mixkit.com लिख के सर्च करेंगे। ये वीडियो पे क्लिक करेंगे, साउंड इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ से हम हमको फनी चाहिए तो फनी, आपको जो भी इफेक्ट चाहिए यहाँ पे सर्च करना होगा। सर्च बार में आपको आ जाएगा। यहाँ से हमको फनी चाहिए तो फनी लिखेंगे, फनी लिख के सर्च करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपको आ गया है फनी इफेक्ट, साउंड इफेक्ट। आप कोई भी सा डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से डाउनलोड करने का सैंपल दिया गया है, यहाँ पे से आप डाउनलोड कर सकते हैं।